Greetings of the day, students. So when we met the last time for live lecture, we were discussing about patterns, right? We also did a couple of patterns like this first one, 5 stars in each line, and then we were printing that stars according to the line number, 1 star in first line, 2 star in second line, and like that. Okay, so we have discussed these two patterns, but we are going to do it again just now quickly, just for those who were not present on that day. So I have already have a project created, so I'll have two counts. This time I'll name those count as I and J. I'm not going to name those count as count and count one. I'll just name it I and J, because those are popular notations for for loop, but you should know that those are only count variables. You can name it as whatever you want. You don't have to be confused with I and J. Okay, so I'll just start with the for loop. For, I'm doing it for pattern 1. Okay, so we are printing pattern 1. For I is equals to 1, I start from 1 and I should go up to 5, I guess. We want to print it for 5 lines. And then I should be plus plus after every loop. And why are we printing outer loop? We print it for lines. So I'm just going to print only one thing, that is new line. And I have left a bit space here. Why space? Because I want to print my pattern there. So outer loop is for, I'll just comment here, printing lines or taking care of lines. Printing lines se acha word kya hai? Taking care of number of lines. Okay, ye uska dhyan rakhta hai. And then we have inner for loop. इनर फॉर लूप में हम क्या यूज करेंगे, काउंट नंबर 2 जिसका नाम है जे. मैंने इसका वेरिएबल नाम क्या दिया है, जे. सो जे विल बी स्टार्टिंग फ्रॉम 1 एंड एवरी टाइम दिस विल आल्सो बी रनिंग अप टू 5. ये कहां तक जाएगा, 5 तक, क्योंकि हमें हर एक लाइन में कितने स्टार प्रिंट करने हैं, 5 स्टार प्रिंट करने हैं. सो आई विल जस्ट प्रिंट एफ एंड स्टार or hash, whatever the pattern you like. I'm printing hash here so that it will be visible on the output screen. Okay, so inner for loop is used for what? Okay, printing things in each line. Okay, so inner for loop में हम जब तक हैं तब तक वो एक ही line में वो चीज़ print कर रहा है. जैसे ही हम यहाँ पे चीजें खत्म करके इस लूप से बाहर निकलेंगे, इसका मतलब होगा कि वो नेक्स्ट लाइन में पहुंच चुका है, क्योंकि उसने ये एग्जीक्यूट कर लिया होगा और वापस वो यही चीजें प्रिंट करेगा. सो आपको कितनी लाइंस चाहिए या टेकिंग केयर ऑफ नंबर ऑफ लाइंस, वो आउटर लूप या काउंट 1 है. काउंट 1 को हमने यहाँ पे क्या नाम दिया है, आई. और हमें एक एक लाइन में क्या प्रिंट करना है वो कौन ध्यान रख रहा है, इनर लूप. सो वहाँ पे हमने प्रिंट किया हैश. ठीक है, सो आई विल जस्ट क्विकली रन दिस. Patterns are really easy if you just do it carefully. So as you can see, यहाँ पे 5 lines printed है, and each line have 5 symbols or 5 hashes. You can print star, you can print hash, it's up to you. Fine. So next pattern क्या है हमारी? हमें next pattern में क्या चाहिए? First line में 1, second line में 2 star, third line में 3 star and so on. So what we'll just do is, हमें lines तो 5 ही चाहिए. या फिर हम इस लाइन में चेंजेस कैसे कर सकते हैं, जैसे कि मुझे हर एक लाइन में 5 से ज्यादा स्टार चाहिए. इंटरनल लूप किसका ध्यान रख रही है, कितने स्टार प्रिंट होंगे. सो मुझे हर एक लाइन में लेट्स से 5 की जगह पे 8 स्टार्स चाहिए, पर लाइंस कितने चाहिए, 5 ही चाहिए. तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको रन करता हूँ. ठीक है, एज यू कैन सी 5 लाइन्स आर प्रिंटेड बट ईच लाइन हैज 8 स्टार्स. नाउ आई वॉन्ट ओनली 2 स्टार्स इन ईच लाइन, तो मैं इंटरनल लूप में चेंज करूंगा ओनली 2 स्टार्स इन ईच लाइन. And I want to run it for how many lines? मुझे कितनी लाइन के लिए ये चाहिए? Let's say मुझे चाहिए 9 lines के लिए. So as you can see, it will be running for 9 lines. ठीक है? So it is totally up to us that how we wanna print it. Fine. Now moving forward, we want to print the second pattern where each star is dependent on what line we are in. So if we move forward to, let's say here. फर्स्ट लाइन इज 1 2 3 4 5 दैट वे. ठीक है, सो हम लाइन नंबर का काउंटिंग कहाँ से करें, बाहर से. तो लाइन तो हमें 5 ही चाहिए, तो हम यहाँ पे तो 1 to 5 ही रखेंगे. आई इज इक्वल टू 1, आई अप टू 5 और आई प्लस प्लस रखेंगे. इंटरनल लाइन में हमें हर एक लाइन में 5-5 प्रिंट नहीं करने हैं, तो हर एक लाइन में हम 5 तक नहीं जाएंगे, हम लाइन नंबर तक जाएंगे. तो हमारा लाइन नंबर कौन डिसाइड कर रहा है, ऑब्वियसली आई.
ठीक है, हमारा लाइन नंबर कौन सा वेरिएबल डिसाइड कर रहा है, डिसाइड कर रहा है काउंट वन या तो आई। अगर आप काउंट वन काउंट टू नाम दे रहे हैं तो बाहर का है वो काउंट वन है, अंदर का है वो काउंट टू है, तो वो हमारा लाइन नंबर डिसाइड कर रहा है। तो हम जे इज इक्वल टू वन से काउंटिंग स्टार्ट करेंगे, और कितने स्टार प्रिंट करेंगे हम, 5 स्टार हर बार नहीं प्रिंट करेंगे, हम कितने स्टार प्रिंट करेंगे जितना लाइन नंबर है उतने स्टार प्रिंट करेंगे। तो लाइन नंबर कौन डिसाइड कर रहा है, आई डिसाइड कर रहा है, ठीक है। सो आई विल जस्ट सिंपल मेक अ सिंपल चेंज एंड रन दिस प्रोग्राम। तो जैसे ही आप देखेंगे कि हर एक लाइन में उतने ही स्टार प्रिंट हो रहे हैं जितने की आई है उतने, ठीक है। सो दैट इज द पॉइंट कि हम छोटे छोटे चेंजेस करके डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न प्रिंट कर सकते हैं। ये दोनों पैटर्न ऑलरेडी हमने कर ली थी, इसका डीबगिंग भी देख लिया था हमने। सो आई एम नॉट गोना गो इनटू डीबगिंग थिंग, अगर आपको इसका डीबगिंग देखना है तो यू कैन डू इट, हमने लाइव लेक्चर में ऑलरेडी वो देख भी लिया था और अंडरस्टैंड भी कर लिया था, ठीक है। सो वी आर डन विद टू पैटर्न्स, नाउ वी विल मूव इनटू पैटर्न नंबर 3। ओके, पैटर्न को ध्यान से करना है और समझ के करना है। पहले हम 1 2 5 1 2 5 प्रिंट कर रहे थे, लेट्स से हमें लाइन नंबर 10 तक जाना है, थोड़े बहुत चेंजेस करते हैं बिफोर मूविंग टू पैटर्न 3। सो इट विल प्रिंट 10 लाइंस एंड ईच लाइन हैव हाउ मेनी स्टार अप टू नंबर ऑफ लाइंस, जे लेस देन और इक्वल टू आई लिखा है, ये इंपॉर्टेंट चीज है सबसे, कि जे लेस देन और इक्वल टू आई का मतलब होता है उतने ही स्टार प्रिंट करो जितने आप लाइन नंबर में है, ठीक है। सो इफ यू जस्ट सी 1 to 10 में उतने ही स्टार प्रिंट होंगे जितने लाइन नंबर है। अगर मुझे सब में कॉमन स्टार प्रिंट करने हैं जैसे 1 2 3, तो मैं यहाँ पे आई की जगह पे नंबर दे दूंगा, जैसे कि 6, तो 10 लाइंस चलेगी और हर एक लाइन में कितने स्टार प्रिंट होंगे, 6 स्टार, फाइन, 10 लाइंस एंड ईच लाइन हैज 6 स्टार्स, राइट। सो वी हैव डिस्कस्ड दिस बिफोर ऑल्सो, नाउ लेट अस जंप टू द पैटर्न 3। ओके, सो व्हाट इज पैटर्न 3, पैटर्न 3 में क्या है, उल्टा है, 5 से स्टार्ट करना है और 1 तक जाना है। तो हम क्या करेंगे, पहले कितने स्टार प्रिंट होंगे, जितने लाइन नंबर है उतने स्टार प्रिंट होंगे, टोटल लाइन्स है उतने, फिर एक एक स्टार कम होता जाएगा, 5 4 3 2 1। लेट से आई वॉन्ट टू प्रिंट प्रोग्राम फॉर 5 स्टार्स, 5 लाइन्स, तो मैं 5 से स्टार्ट करूंगा और 1 तक जाऊंगा। तो मुझे लूप में थोड़े चेंजेस करने पड़ेंगे, लूप को हम रिवर्स कर देंगे, ठीक है। तो पहले हम एक बार पुराना हमारा प्रोग्राम ही रन करके देख लेते हैं कि जे लेस देन इक्वल टू 5 और जे लेस देन इक्वल टू आई वाला कैसे चल रहा है, ठीक है। सो 1 से लेके लाइन नंबर तक जा रहा है। अब हमें थोड़ा उल्टा काउंटिंग करना है कि हमें 5 से 1 तक जाना है, तो मैं ये लूप 5 टाइम्स चले ऐसा ही कर रहा हूँ। सो मैं क्या करूंगा, जे इज इक्वल टू 5 से स्टार्ट करूंगा, जे वुड बी देन ग्रेटर देन और इक्वल टू आई और जे माइनस माइनस, थोड़ा मैंने चेंज किया है, ध्यान रखेंगे। बिफोर वी डू दिस लेट अस मूव टू द फर्स्ट प्रोग्राम, मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है। और ऊपर वाली लूप 5 टाइम्स घूम रही है और हमें लेट से पहले ही पैटर्न प्रिंट करनी है, हम वापस पहले पैटर्न पे आ जाते हैं, जैसे कि हम ये पैटर्न की बात कर रहे हैं। तो जब हम वो पैटर्न की बात कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे, 5 टाइम्स प्रिंट करेंगे। तो हम जनरली कैसे करते हैं, 1 से स्टार्ट करते हैं और हम कहाँ तक जाते हैं, लेस देन और इक्वल टू 5 जब तक है तब तक, और हम जे को प्लस प्लस करते जाते हैं। तो ये क्या करता है, ऑब्वियसली 5 स्टार प्रिंट करता है इन 5 लाइन्स, जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। ओके, सो अब मुझे इसको थोड़ा ट्रिकीली करना है, तो मैं क्या करूंगा, काउंटिंग 1 की जगह से कहाँ से स्टार्ट करूंगा, 5 से स्टार्ट कर रहा हूँ काउंटिंग, और फिर कंडीशन क्या रखूंगा, शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल टू 1। ओके, सो जे का काउंटिंग 5 से स्टार्ट हो रहा है और 1 तक आ रहे हैं, तो 1 तक आ रहे हैं तो हमें उसको ऐड नहीं करना है, उसको सब्ट्रैक्ट करना है। सो हम एक एक इंक्रीमेंट की जगह पे क्या करेंगे, एक एक डिक्रीमेंट करेंगे, ठीक है। सो वो 5 से लेके कहाँ तक आएगा, 1 तक आएगा माइनस माइनस करते हुए, पर वो 1 से नीचे नहीं जाना चाहिए, इसीलिए हमारी चेकिंग कंडीशन ध्यान से देखिए मैंने क्या रखी हुई है, j ग्रेटर देन और इक्वल टू 1, यानी कि j है वो 1 या 1 से बड़ा होना चाहिए तब तक लूप के अंदर जाएगा, 1 से छोटा होते ही वो लूप के अंदर नहीं जा पाएगा, वहां पे टर्मिनेट हो जाएगा, ठीक है। सो कंडीशन हमें अकॉर्डिंग रखनी है, यहाँ पे मैं ऐसी कंडीशन नहीं रख सकता कि j शुड बी लेस देन और इक्वल टू 1, ठीक है। ऐसी कंडीशन का मतलब j 1 या 1 से छोटा होना चाहिए तो वो लूप के अंदर आएगा ही नहीं, क्योंकि जे कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, 5 से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। सो इट वोंट कम इनसाइड द लूप इवन फॉर द फर्स्ट टाइम, सो वी विल टेक केयर ऑफ इट दैट वी गिव द कंडीशन अकॉर्डिंगली। सो जे शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल टू 1 होना चाहिए, तो उससे वो लूप के अंदर भी आएगा, और अगर हम यहाँ पे गलती करते हैं जे प्लस प्लस, तो इसका मतलब होगा वो लूप के अंदर आएगा बट जे की वैल्यू बढ़ती जाएगी, 5 6 7 8 9 10 11, सो इट विल ऑलवेज बी ग्रेटर देन और इक्वल टू 1, पर हमें वो नहीं होने देना है, इट शुड नॉट बी ऑलवेज बी ग्रेटर देन और इक्वल टू 1, इसीलिए हम क्या करेंगे, जे प्लस प्लस की जगह जे माइनस माइनस करेंगे। तो ये 5 से लेके 1 तक ही काउंट करेगा, 5 टाइम्स ही काउंट करेगा एंड द सेम लूप विल बी प्रिंटेड, ठीक है। सो हमने फर्स्ट प्रोग्राम थोड़ा डिफरेंटली किया,
ये ध्यान रखेंगे कि काउंटिंग क्या हो रहा है, हम काउंटिंग को कैसे ले रहे हैं। जे इक्वल टू फाइव से स्टार्ट कर रहे हैं और जे शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू वन लिख रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम जे को माइनस माइनस कर रहे हैं। जब हम माइनस माइनस यूज करेंगे जनरली, तब मोस्टली जे शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू साइन होगा कोई भी नंबर से, और जब हम प्लस प्लस यूज करेंगे तब मोस्टली जे शुड बी लेस देन इक्वल टू साइन होगा। ओके, सो दोज थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, यू शुड रिमेम्बर। यहाँ पे प्लस प्लस करें तब ग्रेटर देन इक्वल टू नहीं रखना है, क्योंकि इसकी वैल्यू बढ़ती जाएगी। जे प्लस प्लस का मतलब है 5, 6, 7, 8, 9, 10 एंड सो ऑन। अगर हम वहां पे जे ग्रेटर देन इक्वल टू वन कंडीशन रखेंगे तो वो ऑलवेज ट्रू रहेगी। कंडीशन ऑलवेज ट्रू नहीं रहनी चाहिए। अगर कंडीशन ऑलवेज ट्रू रहेगी तो प्रॉब्लम क्या होगा, ये लूप कभी बंद नहीं होगी, इनफाइनाइट लूप में चला जाएगा। एक बार हम देख लेते हैं इसको जे प्लस प्लस करके। सो जैसे ही मैं इसको रन करूंगा आप देखेंगे फर्स्ट लाइन में आएगा, फिर फर्स्ट लाइन में स्टार स्प्रिंट करता ही जाएगा, फर्स्ट लाइन के बाहर नहीं निकल पाएगा। ठीक है, सो एज यू कैन सी वो फर्स्ट लाइन में स्टार प्रिंट करता ही जा रहा है, एक भी न्यू लाइन कैरेक्टर उसने नहीं लिया है। ये स्क्रीन यहाँ पे बंद हो रही है या खत्म हो रही है, इसीलिए वो नीचे नीचे स्टार प्रिंट कर रहा है, इनफाइनाइट लूप में चला गया। ठीक है, सो यू डोंट हैव टू प्रिंट द स्टार्स दैट वे, दैट इफ यू आर डूइंग प्लस प्लस देन यू कैनॉट यूज ग्रेटर देन इक्वल टू साइन, एंड इफ यू आर डूइंग माइनस माइनस देन यू कैनॉट यूज लेस देन इक्वल टू साइन। ठीक है, सो वो ध्यान रखेंगे कि जे की वैल्यू किस तरीके से बढ़ रही है या घट रही है, उसकी तरह से कंडीशन रखेंगे। ये कंडीशन फर्स्ट टाइम में ट्रू होनी चाहिए बट इनफाइनाइट लूप के लिए ट्रू नहीं होनी चाहिए। जे इज इक्वल टू फाइव एंड जे शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू वन, तो अभी के लिए वो कंडीशन सही है बट हमेशा सही नहीं रहनी चाहिए। वी शुड बी डूइंग जे माइनस माइनस ओनली, तभी वो 5, 4, 3, 2, 1, 0 तक जाएगी और तब वो गलत हो जाएगी। अगर प्लस प्लस करेंगे तो 5, 6, 7, 8, 9 उस तरीके से आगे बढ़ेगी और वो कभी भी जीरो नल कंडीशन नहीं होगी या फॉल्स कंडीशन नहीं होगी। ठीक है, सो नाउ मूविंग ऑन टू सेकेंड प्रोग्राम, डूइंग इट अ बिट डिफरेंटली। सो अगर मैं यहाँ से यहाँ पे 5 से स्टार्ट कर रहा हूँ और 1 तक जा रहा हूँ तो मैं यहाँ पे आई नहीं लिख पाऊंगा। ठीक है, क्यों नहीं लिख पाऊंगा, क्योंकि फर्स्ट टाइम में आई की वैल्यू 1 होगी, तो वो 5 से लेके कहाँ तक जाएगा, 1 तक जाएगा, तो वो पहली लाइन में 5 स्टार प्रिंट करेगा। ठीक है, सो वो गड़बड़ हो जाएगी। सो अगर मैं ये प्रोग्राम रन करके देखता हूँ, लेट मी सी व्हाट इज द आउटपुट। ठीक है, सो इफ यू सी कौन सा आउटपुट है, जो पैटर्न हमें थर्ड प्रिंट करनी है जो हम डिस्कस कर रहे थे उसका आउटपुट है। क्यों है, अब वो हम डिबगिंग करके देख लेते हैं एक बार। ठीक है, सो आई जस्ट पुट व्हाट ब्रेक पॉइंट्स ऑन ईच लाइंस। ओके, सो ब्रेक पॉइंट मैंने रख दिया है। नाउ आई स्टार्ट द डिबगिंग। ओके, यहाँ पे आप वेरिएबल्स देख सकते हैं, मैंने दो वेरिएबल लिए हैं आई एंड जे। लेट मी जस्ट स्विच ऑन द वॉचेस। ठीक है, सो जैसे मैं बता रहा था, अगर आपको वेरिएबल नहीं दिख रहे हैं तो आप क्या ऑन करेंगे, डीबगिंग ऑप्शंस में जाके वॉचेस। सो या वी आई गॉट द वेरिएबल्स, आई जस्ट पुट इट हियर। Just a second. Okay, so we have sorted the variable thing. I is equals to 0, j is equals to 16. Both are garbage values. Okay, moving on. यहाँ पे initialize हो चुका है. I is equals to 1. I should be less than or equal to 5 condition है. I के लिए condition 5 है. ठीक है. Moving forward, j is equals to 5 initialize हो चुका है. J should be less greater than or equal to i और j minus minus. तो j 5 initialize हो चुका है. अब वो print करेगा एक hash. So 5 इनिशियलाइज हो चुका है और कहां तक जा सकता है, आई तक। आई की वैल्यू क्या है, 1। सो 5 से लेके 1 तक जाएगा तो ऑब्वियसली वो कितने स्टार प्रिंट करेगा या कितने हैश प्रिंट करेगा, 5 हैशेस प्रिंट करेगा इन फर्स्ट लाइन। सो प्रिंट है अगेन कमिंग इन हैश, अगेन कमिंग। जे की वैल्यू कम होती जा रही है, यू कैन सी, एज यू कैन सी यहाँ पे आप ध्यान रखिए जे की वैल्यू 2 है। एज सून एज आई मेक दिस हैपन इट विल बी 1। जे की वैल्यू 1 हो चुकी है, इक्वल टू है, इक्वल टू अलाउड है, यानी फॉर नेक्स्ट इटरेशन ऑल्सो इट विल कम इनसाइड द लूप। अभी तक कितने स्टार्स प्रिंट हुए हैं, as you can see in the output window, 4 stars have been, yeah, 4 hashes have been printed. Okay, so if I'll just move forward again, so वो क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा. Okay, again वो printf एक printf statement execute कर लेगा ताकि 5 stars print हो जाए, and then it will come to the new line. ठीक है, so after that it will come to the new line. If we just check it, 5 stars are printed and then we are in the new line, so then it will go into the new line. If I'll just execute this, ओके, वी हैव द कर्सर इन द न्यू लाइन, हमारा कर्सर न्यू लाइन में आ चुका है। ठीक है, और अब आई की वैल्यू 2 हो जाएगी। ठीक है,
ठीक है। सो आई की वैल्यू 2 हो जाएगी, अगेन जे की वैल्यू 5 से स्टार्ट होगी। अब वो 5 से 1 तक नहीं जाएगा, 5 से कहाँ तक जाएगा, 2 तक जाएगा। ओके, सो 5 से 2 तक जाएगा, उसका मतलब क्या होगा कि इट विल जस्ट मूव फ्रॉम 5 टू 2, दैट मीन्स 4 हैश और स्टार विल बी प्रिंटेड, दैट इज 4 पैटर्न आइटम्स विल बी प्रिंटेड। तो मतलब एक एक करके हम कम करते जा रहे हैं, जैसे कि हमारा पैटर्न है, हमें प्रिंट क्या करना है, पहले लाइन में 5 स्टार्स प्रिंट करना है, देन वी हैव टू प्रिंट 4 एंड 3, 2 एंड सो ऑन। ठीक है, सो हम सेकेंड लाइन में आ चुके हैं, मतलब आई की वैल्यू 2 हो चुकी है, यहाँ पे जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। सो 5 से लेकर 2 तक, इफ आई जस्ट एग्जीक्यूट दिस थिंग, जैसे कि वंस ट्वाइस 5 4, कीप एन आई ऑन द वैल्यू ऑफ जे। ठीक है, जे की वैल्यू 4 हो चुकी है, अगेन इफ आई जस्ट एग्जीक्यूट इट विल बी 3, ठीक है, प्रिंटिंग and then it will be 2 and printing, and if I'll just go in, अब मैं अगर अंदर जाऊंगा, let me check कितने star print हो चुके हैं output में, so output में 3 star printed है, it will come again one inside, एक बार अंदर आ चुका है, जैसे मैं इसको execute करूंगा, वो star print करेगा, condition check करने जाएगा, 4 stars have been printed, so 4 time execute हो चुका है, 5, 4, 3 and 2, 2 तक आ गया है, मतलब 4 star उसने print कर दिए हैं, और जैसे ही मैं एग्जीक्यूट करूंगा जे वन हो जाएगा और कहाँ आ जाएगा, लूप के बाहर आ जाएगा। ठीक है, सो दैट इज इम्पॉर्टेंट कि वो 4 टाइम्स रन हुआ है। अब जैसे ही मैं न्यू लाइन पे कर्सर लाऊंगा, अब हमारा कर्सर 5 4 प्रिंट करके न्यू लाइन पे आ चुका है, अब 3 टाइम्स रन होना चाहिए। ठीक है, तो आई की वैल्यू एक इंक्रीमेंट होगी, आई की वैल्यू कहाँ पहुंचेगी, 3 तक पहुंचेगी, और जे की वैल्यू ऑब्वियसली कहाँ से स्टार्ट होती है, 5 से स्टार्ट होती है, तो 5 से लेकर हमें 3 तक जाना है माइनस माइनस करके। तो आप एक बार काउंटिंग करेंगे तो 5 4 एंड 3, 3 स्टार्स विल प्रिंटेड ओनली। ठीक है, सो जैसे ही मैं इसको रन करूंगा, इट विल रन फॉर 3 टाइम्स, 3 तक वैल्यू आ चुकी है, और थर्ड टाइम प्रिंट हो जाएगा, जैसे ही थर्ड टाइम प्रिंट हो गया, कंडीशन चेक करने आएगा, तो एक बार माइनस माइनस होगा और डायरेक्टली लूप के बाहर आ जाएगा, तो जे की वैल्यू 2 हो जाएगी, कंडीशन फॉल्स होने की वजह से वो लूप के बाहर आ जाएगा। ठीक है, सो जैसे कि आप देख सकते हैं अब 3 स्टार्स प्रिंट हो गए। सिमिलरली इफ आई विल कीप ऑन रनिंग दिस, अब आई की वैल्यू 4 हो जाएगी, जे की वैल्यू 5 है, तो हमें 2 ही स्टार्स मिलेंगे, 5 और 4, क्योंकि जे माइनस माइनस हो रहा है। ठीक है, तो हमें क्या माइनस करना है क्या प्लस करना है वो हमें डिसाइड करना है हमारी पैटर्न के हिसाब से। कभी हम इंटरनल वैल्यू माइनस प्लस करेंगे, अभी हम एक्सटर्नल वैल्यू माइनस प्लस करेंगे। सो कीप एन आई ऑन दैट कि हाउ डू वी ऑपरेट ऑन दीज थिंग्स। ठीक है, सो वी आर डन विद दिस पैटर्न आई गेस। एक बार मैं डिबगिंग स्टॉप कर लेता हूँ, लेट इज कम्प्लीटेड कि 4i = 4 के लिए वो 2 टाइम्स रन होता है, दोनों स्टार्स उसने प्रिंट कर लिए हैं, तो जैसे ही वो कंडीशन चेक करेगा फॉल्स हो जाएगी, न्यू लाइन में आ जाएगा, एंड इफ आई जस्ट एग्जीक्यूट थिंग, आई की वैल्यू 4 हो जाएगी, और 4 से एक प्लस होके 5 पे जाएगा। ठीक है, सो नेक्स्ट आई इज 5, और जे भी ऑब्वियसली 5 से स्टार्ट हो रहा है, तो एक ही बार ये लूप एग्जीक्यूट होगी। ठीक है, लास्ट टर्म में ये लूप सिर्फ 1 टाइम एग्जीक्यूट होगी, क्योंकि हमने 5 4 3 2 प्रिंट कर लिया है। सो जे जब 5 से स्टार्ट हो रहा है और आई तक जा रहा है, 5 से लेके आई तक जा रहा है, तो वो सिर्फ एक ही स्टार प्रिंट करेगा। ठीक है, या सो एज यू कैन सी वी हैव ओनली 1 स्टार एंड देन द प्रोग्राम इज डन, क्योंकि आई की वैल्यू भी कितनी हो चुकी है, 5 हो चुकी है। आई की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक अलाउड से, 1 से लेके 5 तक अलाउड है, तो 5 वो पहुंच चुकी है। जैसे ही अब एक बार वो आई प्लस प्लस करेगा, इंक्रीमेंट होगा, आई की वैल्यू 6 हो जाएगी, जो कि फॉल्स कंडीशन है, और वो लूप के बाहर आ जाएगा। तो हमारी दोनों लूप एग्जीक्यूटेबल है, वो खत्म हो चुकी है। ठीक है, सो आवर प्रोग्राम इज डन, एज यू कैन सी आवर पैटर्न इज प्रिंटेड। सो डीबगिंग क्लोज करता हूँ। इसमें हम क्या चेंजेस कर सकते हैं, जैसे आई इज इक्वल्स टू 5 है, तो 5 की जगह हम आई इज इक्वल्स टू 7 कर सकते हैं, तो ऑब्वियसली वो लूप उल्टा प्रिंट करेगा, और हर एक लूप में यहाँ पे मुझे चेंज करना पड़ेगा, आई इज इक्वल्स टू 5 से लेके 7 से लेके हम आई तक जाएंगे, जे इज इक्वल्स टू, ठीक है, क्योंकि 7 लाइन्स हैं, तो मुझे 2 जगह पे चेंजेस करने पड़े हैं, एज यू कैन सी। सो लूप प्रिंट करेंगे 7 6 5 4 3 2 1। ठीक है, अगर हम यहाँ पे 5 ही रखते हैं तो लाइंस 7 रहेंगी, पर वो लूप कितनी प्रिंट करेगा, 5 ही प्रिंट करेगा, लाइंस 7 प्रिंट होंगे, 5 पे खत्म हो गया, और 6 और 7 लाइन एम्प्टी है। ठीक है, सो हम वो ध्यान रखेंगे जब हम 7 लाइन का प्रोग्राम लिख रहे हैं, तो यहाँ पे भी कहाँ से स्टार्ट करेंगे, स्टार प्रिंटिंग 7 से स्टार्ट करेंगे, तो 7 से लेके 1 तक जाएगा, 7 से लेके 2 तक, 7 से लेके 3 तक, इस तरीके से वो 7 से लेके 1 स्टार तक प्रिंटिंग करेगा। ठीक है, सो दिस इज हाउ वी प्रिंट रिवर्स पैटर्न्स। और लेट से हमें अगर इसी रिवर्स पैटर्न को दूसरे तरीके से करना है, तो हम आई इज इक्वल्स टू क्या करेंगे, हम थोड़ा चेंजेस कर लेते हैं। लेट से हम आई इज इक्वल्स टू 5 से स्टार्ट कर रहे हैं,
लाइन काउंटिंग 5 से स्टार्ट कर रहे हैं, जो हमें चेंज नहीं करना है, 5 लाइन से प्रिंट करनी है। तो ऑब्वियसली 5 से लेके 1 तक जा रहे हैं, तो ग्रेटर देन 1 इक्वल टू हो जाएगा, i इज इक्वल टू 5, i शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू 1, और i प्लस प्लस नहीं करेंगे, नहीं तो i की वैल्यू बढ़ती जाएगी, हमें i की वैल्यू कम करनी है। ठीक है, सो 5 से लेके 1 तक काउंटिंग 5 ही है, एग्जीक्यूट 5 टाइम्स ही होगा, लाइन प्रिंट भी 5 ही होंगी, बट इंपॉर्टेंट क्या है कि i की वैल्यू 5 से स्टार्ट हो रही है। अब ध्यान से देखेंगे कि अब नीचे वाली कंडीशन सही नहीं रहेगी, जैसे ही आप आउटर लूप चेंज करते हैं और आउटर लूप का आई यहाँ पे यूज करते हैं, मैंने आउटर लूप चेंज की है, और अगर हम आउटर लूप का आई कहीं पे भी यहाँ पे यूज कर रहे हैं, मतलब ये डिपेंडेंट है एक दूसरे पे, तो एक भी अगर लूप में आप चेंज करेंगे तो दूसरे लूप पे उसका इफेक्ट होगा। अब हम यहाँ पे आई यूज नहीं कर सकते इस तरीके से। ठीक है, सो मैं इसको यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। सो मैं रिवर्स लूप ही प्रिंट कर रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, रिवर्स लूप में हम क्या कर रहे थे, आई इज इक्वल टू 5 से स्टार्ट कर रहे थे, फिर हम क्या कर रहे थे, सॉरी यहाँ पे इंटरनल लूप में जे काउंट यूज होता है, काउंट नंबर काउंट नेम जे, जे शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल टू 1 और जे माइनस माइनस, हम इस तरीके से यूज कर रहे थे। पर अब हम इस तरीके से यूज नहीं कर पाएंगे क्योंकि i की इनिशियल वैल्यू ही 5 है, अगर i की इनिशियल वैल्यू 5 है और j है वो 5 से लेके 1 तक नहीं, i तक जा रहे थे हम लोग। यस, सो हम अगर 5 से लेके 5 तक जाएंगे, इसका मतलब पहले लाइन में 1 स्टार प्रिंट होगा, फिर हम यहाँ पे 4 हो जाएगा, फिर हम 5 से लेके 4 तक जाएंगे तो 2 स्टार प्रिंट होंगे। सो अगर हम दोनों जगह पे उल्टा रखेंगे तो पैटर्न सीधी हो जाएगी, रिवर्स पैटर्न नहीं रहेगी, वो पैटर्न सिंपल हो जाएगी जो हम प्रिंट कर रहे थे। ठीक है, सो हम क्या करेंगे, इसका डीबगिंग आप देख सकते हैं इफ यू विश, ये आई की काउंटिंग 5 से स्टार्ट हो रही है। सो पहले मैं पहली लाइन में आई की वैल्यू 5 होगी, काउंटिंग 5 टाइम्स ही होगी, पर पहली लाइन में आई की वैल्यू 5 होगी, फिर आई की वैल्यू जे की वैल्यू 5 से लेके 5 तक जाएगी, मतलब 1 स्टार प्रिंट होगा। फिर लेट अस डीबग इट वंस, ओके, सो यस एंड कीप एन आई ऑन द वेरिएबल्स। ठीक है, अभी गार्बेज वैल्यू है, जैसे मैंने इंक्रीमेंट किया, आई की वैल्यू 5 हो चुकी है, जे की वैल्यू अभी 5 हो गई है, मतलब 5 5 है, और जे कहाँ से कहाँ तक अलाउड है, 5 से लेके आई तक, तो आई की वैल्यू क्या है 5, सो 5 से लेके 5 तक, तो पहले लूप एक बार एग्जीक्यूट होगी, फिर आई की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी आउटर लूप की 4 हो जाएगी, फिर जे कितना अलाउड है 5 से लेके 4 तक, जैसे कि आप देखेंगे तो वो जे भी वैल्यू 5 हो जाएगी। अब 5 से लेके 4 तक अलाउड है, मतलब लूप विल बी एग्जीक्यूटेड ट्वाइस। ठीक है, वो ट्वाइस एग्जीक्यूट होगी और हमारी पैटर्न सीधी प्रिंट होगी, पहली लाइन में 1 स्टार, दूसरी लाइन में 2 स्टार, ये रिवर्स पैटर्न नहीं है। ठीक है, सो पैटर्न विल बी एग्जीक्यूटेड थॉरली सीधी तरीके से, राइट। सो अब हमें रिवर्स पैटर्न प्रिंट करनी है तो हम आउटर लूप को भी माइनस माइनस कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आउटर लूप माइनस माइनस में रखी है, इनर लूप में प्लस प्लस में रखता हूँ, जे इज इक्वल टू 1, j should be less than or equal to 5, j plus plus। ठीक है, so अब ये लूप है वो रिवर्स प्रिंट हो गया अगेन, क्यों, क्योंकि हर एक में 5 स्टार से प्रिंट होंगे, हमें यहाँ पे i रखना पड़ेगा, 5 रखूंगा यहाँ पे तो क्या होगा, हर एक में 5 स्टार्स प्रिंट होंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं हर एक में 5 स्टार्स, पर हमें डायनेमिक चाहिए तो हम क्या रखेंगे यहाँ पे, डिपेंडेंट रखेंगे उसको i पे। सो आई पहली लाइन में 5 है, सो 1 से लेके 5 तक जाएगा तो 5 स्टार्स प्रिंट होंगे, फिर 1 से लेके 4 तक जाएगा तो 4 स्टार्स एंड सो ऑन। ठीक है, सो हमें पता होना चाहिए कि वैल्यू कहाँ तक जा रही है, जैसे कि पहले मैंने आउटर लूप को प्लस प्लस रखा था, इनर लूप को माइनस किया था तो रिवर्स पैटर्न थी, फिर आउटर लूप को माइनस किया और इनर लूप को प्लस प्लस किया तो रिवर्स पैटर्न आ रही है, दोनों लूप को प्लस प्लस रखेंगे और यहाँ पे आई पे डिपेंडेंसी रखेंगे तो रिवर्स नॉर्मल पैटर्न आएगी। ठीक है, सो इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे, ये चीज़ रट्टा नहीं मारनी है, ऐसा नहीं याद रखना है कि कौन सी पैटर्न को प्लस प्लस रखेंगे और कौन सी पैटर्न को माइनस माइनस रखेंगे, हमें याद ये रखना है कि वैल्यू कैसे चेंज हो रही है, जैसे कि आई की वैल्यू यहाँ से 5 से लेके 1 तक जा रही है हर बार, ये फिक्स्ड है, ये किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, आउटर लूप इनर लूप डिपेंडेंट है आई पे। सो अगर इनर लूप की वैल्यू हम कहाँ से कहाँ तक रखेंगे, 1 से लेके आई तक, तो आई की इनिशियल वैल्यू क्या है 5, तो फर्स्ट लाइन में 5 स्टार प्रिंट होंगे, फिर आई माइनस माइनस हो रहा है, आई की सेकेंड वैल्यू कितनी होगी 4, तो सेकेंड लाइन में 1 से लेके 4 तक जाएंगे, सेकेंड लाइन में कितने स्टार प्रिंट होंगे, ऑब्वियसली 4 प्रिंट होंगे, देन आई की वैल्यू होगी माइनस माइनस 3, फिर जे 1 से लेके कहाँ तक जाएगा 3 तक जाएगा, तो थर्ड लाइन में 3 स्टार प्रिंट होंगे, तो ऐसे पता चलता है कि हम रिवर्स पैटर्न प्रिंट कर रहे हैं। फिर अब मैं यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ, इसको एक बार रन कर लेते हैं, फिर आपको चेंज करके दिखा देता हूँ। ठीक है, इसको चेंज कर देता हूँ कि जैसे कि हम 1 से लेके 5 तक जा रहे हैं, 1 से लेके 5 तक और लेस देन और इक्वल टू, ठीक है, और आई प्लस प्लस, सब चीज़ें चेंज होगी, ध्यान रखेंगे कि हम कंडीशन कैसे ऑपरेट कर रहे हैं। ठीक है, 1 से लेके 5 तक गया तो आई इनिशियल फर्स्ट लाइन में 1 है, जे भी 1 है और आई तक जा रहा है,
तो पहली लाइन में 1 से लेके 1 तक जाएगा, इसका मतलब है पहली लाइन में एक स्टार प्रिंट होगा, सेकंड लाइन में आई की वैल्यू 2 हो जाएगी, तो 1 से लेके 2 तक जाएगा, तो 2 2 स्टार्स प्रिंट होंगे। इस तरीके से हमें ऑपरेशंस पे ध्यान रखना है, डीबगिंग पे ध्यान रखना है। ये देखिए नॉर्मल पैटर्न प्रिंट हो गई, रिवर्स पैटर्न नहीं प्रिंट हुई है। ओके सो रिवर्स पैटर्न हम इधर इनर लूप को माइनस कर सकते हैं, आउटर लूप को माइनस कर सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन अवर रिक्वायरमेंट। सो मैं इसको माइनस भी कर सकता हूँ, 5 से लेके आई शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल टू 1, ओके एंड आई माइनस माइनस, फाइन। और फिर हम क्या करेंगे, या ये कंप्लीट है, इसको एक बार रन करके देखेंगे, फाइन रिवर्स लूप प्रिंट हो चुकी है। सो हम सिर्फ 3 लूप कर रहे हैं इस लेक्चर में, पर इसका इंपॉर्टेंस समझना जरूरी है, बार बार इसको घर पर प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है, इन लूप्स को, क्योंकि जैसे कि मैंने बताया लूप्स काफी सारी हैं पर उनका एग्जीक्यूशन समझना इंपॉर्टेंट है। तो पहले लेक्चर में ज्यादा लूप्स नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ 3 लूप्स कर रहे हैं, पर इन तीनों का एग्जीक्यूशन कैसे हो रहा है और कैसे ऑपरेट कर सकते हैं ये समझना जरूरी है, ठीक है। एंड ट्राई दीज लूप्स विथ व्हाइल स्ट्रक्चर, व्हाइल लूप से भी ये लूप्स प्रिंट करने का ट्राई कीजिए, जनरली फॉर ही यूज होता है, ठीक है, मोस्ट प्रॉब्ली, पर कुछ कुछ लोगों को फॉर लूप पसंद नहीं होती तो व्हाइल यूज करते हैं। एग्जाम में पूछा जाएगा तो भी 99.9% फॉर लूप से ही पूछा जाता है, बट वी लर्न इट यूजिंग बोथ, ठीक है। सो हम इसको व्हाइल लूप में कन्वर्ट करना हमने सीखा हुआ है, आगे आगे के वीडियो में हमने दिखाया था कि किसी भी फॉर लूप को व्हाइल लूप में कैसे कन्वर्ट करते हैं, सो आप उससे ट्राई कर सकते हैं, अदरवाइज विल डू दैट इन नेक्स्ट लेक्चर, हम उसको क्विकली देख लेंगे और उसके बाद नेक्स्ट पैटर्न पे मूव हो जाएंगे। सारी पैटर्न व्हाइल लूप से भी प्रिंट होती है, डू व्हाइल लूप से भी प्रिंट होती है। सो आप इन पैटर्न को जो भी मैं करवा रहा हूँ, पैटर्न कम करवा रहा हूँ लेक्चर में, क्यों, क्योंकि आप उनको सबसे प्रैक्टिस कर सकें, व्हाइल लूप से भी प्रैक्टिस करेंगे और डू व्हाइल लूप से भी प्रैक्टिस करेंगे। फॉर दीज पैटर्न कैन बी डन विथ एनी लूप्स। सो अगर कोई भी लूपिंग स्ट्रक्चर है उसको दूसरे लूपिंग स्ट्रक्चर के जगह पे हम यूज कर सकते हैं। सो कोई भी हम प्रोग्राम अगर एक लूप स्ट्रक्चर में कर रहे हैं तो वो आप तीनों लूप स्ट्रक्चर में ट्राई कर सकते हैं फॉर योर प्रैक्टिस। ओके सो इफ योर डाउट्स रिगार्डिंग दिस रीच आउट टू मी, अदरवाइज प्रैक्टिस पैटर्न एट होम। अगर आपको ये समझ में आ गया है तो आगे की पैटर्न भी सिंपल है, ईजी है, उसको आप ट्राई करिए, ठीक है। या विल कीप इट दिस, गुड डे।